नमस्कार, मैं सरोज न्यूरोथेरेपिस्ट बरवाला हरियाणा हिसार से। आजकल मौसम बदल रहा है। इस मौसम में सांस फूलना, अस्थमा और खांसी की समस्या हो रही है। हम न्यूरोथेरेपी में मेडुला के द्वारा इन बीमारियों का इलाज करते हैं। तो ये मेडुला उपचार कैसे दिया जाता है मैं आपको बताने जा रही हूँ। आपको तेल लेना है या पाउडर लेना है, और ये हमें हमारे कान के पास लगाना है, दोनों साइड। कान के पास हमारे ये हड्डी होती है, यहाँ पर हम अंगूठा रखेंगे हड्डी के पास और हम नीचे रब करेंगे ऐसे। ये हमें 10 बार करना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। पहले हमें ये करना है लेफ्ट हैंड की तरफ, और फिर हम करेंगे इसको राइट हैंड की तरफ। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। ये करने के बाद हम आधे मिनट का गैप लेंगे। आधे मिनट के बाद फिर हम दोबारा ऐसे 10 बार रब करेंगे, पहले लेफ्ट और फिर राइट। इसके बाद हम 1 मिनट का गैप लेंगे। 1 मिनट के बाद फिर हम यहाँ पर रब करेंगे 30 बार। 1 2 3 ऐसे 30 बार लेफ्ट साइड और 30 बार राइट साइड। फिर हम आधे मिनट का गैप लेंगे, दोबारा 30 बार रब करेंगे ऐसे और ऐसे। फिर अब हम 1 मिनट का गैप लेंगे। 1 मिनट के बाद फिर हम दोबारा 10 10। फिर आधे मिनट का गैप, दोबारा 10 10। ये हमने 3 सेट बनाने हैं। 10 10 हमने 2 बार दिया, 30 30 हमने 2 बार दिया, फिर दोबारा 10 10 हमने 2 बार दिया। तो इस तरह हम ये उपचार देकर हम घर बैठे ही सांस और खांसी जैसी बीमारियों को ठीक कर सकते हैं। धन्यवाद।